नि सा नि द प द प म प म ग म प द म प नि द प द म प प नि नि सा सा ग ग म प म ग नि सा। ख्वाब में तेरा आना जाना पहले भी था आज भी है। ख्वाब में तेरा आना जाना पहले भी था आज भी है। ख्वाब में तेरा आना जाना पहले भी था आज भी है। तुझसे एक रिश्ता अनजाना पहले भी था आज भी है। वाह वाह वाह। तुझसे एक रिश्ता अनजाना पहले भी था आज भी है। रंग बदलती इस दुनिया में सब कुछ बदल गया लेकिन रंग बदलती इस दुनिया में सब कुछ बदल गया लेकिन रंग बदलती इस दुनिया में सब कुछ बदल गया लेकिन मेरे लबों पर तेरा फसाना पहले भी था आज भी है। मेरे लबों पर तेरा फसाना पहले भी था आज भी है। अपने दुख सुख कह लेना कभी हंस लेना कभी रो लेना। अपने दुख सुख कह लेना कभी हंस लेना कभी रो लेना। अपने दुख सुख कह लेना कभी हंस लेना कभी रो लेना। तन्हाई अपना याराना पहले भी था आज भी है। तन्हाई अपना याराना पहले भी था आज भी है। शुरू करते हैं। मान लीजिए आप आज की बज़म इस वास्ते सजाई गई क्योंकि अजीब इत्तेफाक है कि लेथ जोशी नाम की फिल्म मराठी फिल्म रिलीज़ होने जा रही है 13 जुलाई 2018 को। और इत्तेफाक यूँ है कि सुखन के चंद फनकार जिनमें कि जयदीप, मैं ख़ुद और नचिकेत देवस्थड़ी जी, हम तीनों किसी न किसी तरह से इस फिल्म से जुड़े हुए हैं। तो हमने सोचा कि क्यों नहीं मिलकर एक गुफ्तगू की जाए। मंगेश, आखिरकार रिलीज़ हो रही है फिल्म 2.5 साल के इंतज़ार के बाद। सही बात। वक्त अच्छा ज़रूर आता है पर कभी वक्त पर नहीं आता। वाह सही वाह वाह। तो ये मशीन और इंसान के रिश्ते के बारे में बात करती है। तो 1991 के बाद ख़ास तौर से मशीनें काफ़ी आ गई ज़िंदगी में। तो आपके ज़ाती ख़यालात क्या है ग्लोबलाइजेशन के बारे में, आप क्या सोचते हैं? देखिए, ग्लोबलाइजेशन तो पहले से ही था। ग्लोबलाइजेशन यानी क्या होता है कि एक संस्कृति में दूसरी संस्कृति का मिलाप होना। मुग़ल आए हमारे देश में, ब्रिटिशर्स आए, बहुत अलग अलग तरीके से इसने लाइफ को अफेक्ट किया है लोगों के। कुछ लोगों के लाइफ को अच्छी तरीके से अफेक्ट किया है, कुछ लोगों के बुरे तरीके से अफेक्ट किया। टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन एक अलग बात होती है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक अलग बात होती है। दोनों को यूजुअली लोग मिक्स करते हैं। कभी कभी टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन बहुत ज़रूरी है कुछ चीज़ें ये करने, जैसे मोबाइल फ़ोन। पहले के ज़माने में सादे फ़ोन थे जो वायर के थ्रू हम सबसे कनेक्ट करते थे। उसके बाद मोबाइल फ़ोन आ रहे जो कि हम दुनिया में एक दूसरे से बात कर सकते हैं बहुत बहुत सस्ते में। उसने बहुत से लोगों को नए नए जॉब्स पैदा किए। लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जैसे कि लेथ मशीन के बाद सीएनसी मशीन आई, फिर वीएमसी मशीन आई, जिसमें ऑलरेडी डिज़ाइंड प्रोग्राम होता है। आप इंसर्ट करो वो चिप को और वो मेटल को कट करना शुरू हो जाएगा उसमें। तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ह्यूमन की बात है। तो इसलिए ग्लोबलाइजेशन के बाद ये डिमांड और सप्लाई ये दोनों बढ़ रहे थे। तो इसलिए इसकी वजह से मुझे लगता है कि ग्लोबलाइजेशन, मैं नहीं कहता कि बुरी बात है, ये तो इनएविटेबल है, होगा ही है। हमारी दुनिया में हर एक के साथ हुआ है ये। तो ग्लोबलाइजेशन होना ये एक अच्छी बात है, लेकिन ग्लोबलाइजेशन में आप इंसान को तो पीछे नहीं छोड़ रहे, ये भी देखना ज़रूरी है। बड़ा आपने बैलेंस जवाब दिया है। दोनों तरफ से आर्गुमेंट हो चुकी है ग्लोबलाइजेशन पे। गिरी जी, ज़माने के क्या क्या सितम देखते हैं, हम ही जानते हैं जो हम देखते हैं। वाह। ये जब मैं फ़िल्म देखता हूँ हमारी, आपका कैरेक्टर ख़ास तौर से जब देखता हूँ, लगता है कि आपके दिल में जैसे यही शेर गूंज रहा हो, कि आपकी आंखों में यही शेर झलकता है कि हम ही जानते हैं जो हम देखते हैं। क्योंकि वो जाहिर नहीं होता, कैरेक्टर कोई भी चीज़ जाहिर नहीं करता। बड़ा आपने उसको जज्बात उसके रोक के रखे हैं अंदर। लगता है दिल में भरपूर कुछ लिए हुए हैं लेकिन बाहर नहीं निकालता।
तो ये क्यों, इस तरह का कैरेक्टर आपने क्यों सोचा? मुझे उसमें उसके न बोलने में बहुत बोलना नज़र आता है, और उसके बोलने में मुझे लगता है कि ये ना बोले तो बहुत कुछ बोलता है, अगर बोलेगा तो फिर कुछ होगा नहीं, कुछ नहीं होगा, फिर तो वही होगा जो होता आ रहा है। फिर बात तो वही है कि जो चला आ रहा है वो फिर इनकलाब जिंदाबाद करेगा और कुछ कह नहीं सकता उसके अलावा। तो वो न बोलना जो था वो मुझे अपने अंदर भी ढूंढना पड़ा कि कहीं न बोलना मेरे अंदर भी है क्या, क्योंकि मेरा ये मानना है कि अभिनेता के तौर पे जो भी 25-30 साल की मेरी यात्रा है, वो यात्रा खामोशी से ही चल रही है। तो वो खामोशी जो है वो कई बार मुझे अंदर से जो विचलित करती है वो उसके आर्ट में है, वो खामोशी जो कैरेक्टर है। और जब इन्होंने उसको रचा और रच के मेरे सामने उसको रखा, तो मुझे ये लगा कि अभिनेता को थोड़ा सा कम किया जाए और चरित्र को थोड़ा ऊपर किया जाए। अभिनेता कहीं पता न चले कि वो 25 साल की जो खामोशी है वो उसको बोल के सब खत्म कर रहा है, और चरित्र जो नहीं बोल रहा है वो सुनने में अभिनेता अपना दिमाग लगाए। अश्विनी ताई है हमारे साथ। अश्विनी ताई असल ज़िंदगी में गिरी साहब की बेगम है, स्क्रीन पे भी उन्होंने उनकी वाइफ का रोल प्ले किया है। तो एक सीक्वेंस है फिल्म में जहाँ पे वो हेयर कट करती है, बड़ा खूबसूरत, और वो गिरी जी के सामने आ जाती है, तो गिरी जी बड़ा इम्प्रेस हो जाते हैं और एक शेर कहते हैं वहाँ पर। फिल्म में एक ही बार उन्होंने शेर कहा है, एक ही बार वो दिल से बात करते, कहते हैं कि छेड़ती हैं कभी लबों को, अच्छा छेड़ती हैं कभी लबों को, कभी रुखसारों को, तुमने जुल्फों को बड़ा सर पे चढ़ा रखा। ये बात है, वाह वाह। तो ये शेर वहाँ पे आपको, आप आइएगा फिल्म देखने, वो आपको नजर आएगा। वो लब से अगर नहीं बोलेंगे, दिल में तो नजर आएगा वो शेर आपको। हाँ, वो घबराते हैं। हाँ, वो तो हमने देखा शूट के वक्त। तो खैर, अश्विनी जी और गिरी जी दोनों नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के तालिब इल्म रह चुके हैं। तो अश्विनी ताई, इतना लंबा सफ़र है, जब पीछे मुड़ के आप देखती हैं, ये किरदार निभाने में, उसकी तकनीक में किस तरह की तब्दीलियां आती गई इतने लंबे सफ़र में? अगर मैं पर्सनली अपना ये देखूं तो वो लाउड से धीरे धीरे नेचुरल तक आया है। पहले सीरियल में जब मैं कैमरा फेस कर रही थी तो जो वो डर होता था, या श्वास नाम की जो फिल्म थी जिसमें साउंड भी था, मतलब सिंग साउंड था, तो उसकी आवाज आती थी, तो एक्शन बोलने के बाद एक्टर को डर लगता था क्योंकि घर बोलता है। सो कंसंट्रेट कैसे करे, अगर बहुत इंटेंस और इमोशनल सीन आपको देना है, तो वो जो डर था, अब मैं ये कह सकती हूँ कि मुझे कैमरा कहीं भी लगे, यहाँ वहाँ, मुझे कोई भी उसका डर नहीं लगता। परसों एक बज़्म में मंगेश कह रहा था, किसी विलंबित ख्याल की तरह मेरी फिल्म है। बहुत खूबसूरत मुझे वो लगी बात। लेकिन मंगेश, आज के दौर में विलंबित ख्याल सुनाना, क्योंकि बेकरारी लोगों के दिलों में इतनी है, फिजिशियन से ज़्यादा साइकेट्रिस्ट हमारे आज के दौर में। सही बात। हर एक फिल्म का अपना एक रिदम होता है। जैसे आपने जैसे अभी खाया विलंबित ख्याल हो, या फिर उससे कुछ 5 मिनट की दिक्कत होती है एडजस्ट करने की पेस से। एक बार आप उस पेस में चले जाओ, आप उस रिदम में चले जाओ, फिर वो आप उस फिल्म का या फिर उस रिदम का पार्ट बन जाते हैं। तो जितने लोगों ने अब तक फिल्म देखी है, फेस्टिवल में देखी है, अब्रॉड देखी है, इंडिया में देखी है, उन्होंने यही कहा कि पहले 5 मिनट हमें थोड़ी दिक्कत हुई इसकी समझने की, या फिर उस पेस को अडेप्ट करने की। उसके बाद हम लोग उस फ्लो में चले गए और उस आदमी की, उस प्रोटैगनिस्ट की जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसकी लाइफ का हम एक पार्ट हम लोगों ने उसको अपने आप को बनाया। हम कभी समझ नहीं पा रहे कि हम लोग फिल्म देख रहे हैं या किसी के ज़िंदगी में हम झांक रहे हैं। ऑडियंस एक स्टोरी देखना चाहती है, वो सुनना चाहती है। कुछ लोग शायद फास्ट पेस में कहे, कुछ लोग अपने अंदाज से कहे। तो मुझे हमेशा लगता है कि फिल्म फास्ट या स्लो नहीं होती, फिल्म अच्छी या बुरी होती है। कभी कभी ये भी होता है कि बहुत फास्ट जाने वाली फिल्म लोगों को अपने साथ ड्रैग करती है,
और वो समझ नहीं पाते कि ये फिल्म हमें कहाँ लेके जा रही है, कहाँ घसीट के लेके जा रही है। मंगेश, कहाँ पे फिल्म को अवार्ड्स मिले हैं, वो ज़रा हमें। हमने न्यूयॉर्क में फिल्म फेस्टिवल में हमारी फिल्म थी, यहाँ पे हम लोग सिंगापुर साउथ एशियन फिल्म फेस्टिवल में हमें अवार्ड मिला है, रशिया में कजान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड है। रशिया में तो मिलेगा। तो लेकिन मुझे ये लगता है कि इंसान दुनिया भर में एक जैसा ही है, एक जैसी चीज़ों पे हंसता है, एक जैसी चीज़ों पे रोता है, उसके सवाल वही है। देश बदल जाए, कल्चर बदल जाए, तो मैं चाहता हूँ सुखन परिवार के सारे लोग उस फिल्म की जर्नी के लिए ये लव स्टोरी, बहुत अलग किस्म की लव स्टोरी हमने बनाई है, उसके लिए आए, उसको देखे, उसको सराहे, अच्छा लगे तो औरों को बताए, बुरा लगे तो हमें बताए। जी बिल्कुल बिल्कुल, ताकि हम कुछ सीख सके उससे। मंगेश जी, दुनिया बदल गई, दुनिया के दस्तूर बदल गए, तो चंद शेर इस पर आप सुनिए। इरशाद। निगल गए सब के सब समंदर, ज़मीं बची अब कहीं नहीं है। निगल गए सब के सब समंदर, ज़मीं बची अब कहीं नहीं है। निगल गए सब के सब समंदर, ज़मीं बची अब कहीं नहीं है। बचाते हम अपनी जान जिसमें वो कश्ती भी अब कहीं नहीं है। क्या बात है, क्या बात है। उससे भी अब कहीं नहीं। वाह। वो आग बरसी है दोपहर में कि सारे मंजर झुलस गए हैं। वो आग बरसी है दोपहर में कि सारे मंजर झुलस गए हैं। सुबह सवेरे जो ताजगी थी वो ताजगी भी कहीं नहीं है। क्या बात। तुम अपने कस्बों में जाके देखो, तुम अपने कस्बों में जाके देखो, वहां भी अब शहर ही बसे हैं। तुम अपने कस्बों में जाके देखो, वहां भी अब शहर ही बसे हैं। कि ढूंढते हो जो जिंदगी तुम, वो जिंदगी अब कहीं नहीं है। वो जिंदगी अब कहीं नहीं है। बहुत दिनों बाद पाई फुर्सत तो मैंने खुद को पलट के देखा। बहुत दिनों बाद पाई फुर्सत, बहुत दिनों बाद पाई फुर्सत तो मैंने खुद को पलट के देखा। मगर मैं पहचानता था जिसको, वो आदमी अब कहीं नहीं है। क्या बात है, वो आदमी क्या नहीं, बात है। कहीं नहीं है। ये फिल्म जब मैं देखता हूँ, लेट जोशी, जब कभी अभी 2-3 बार जो भी देखी है, एक सत्यजीत ने बेहतरीन काम किया है। सत्यजीत हमारा सिनेमाटोग्राफर है, तो बड़ा ही वो पेंटिंग जैसा लगता है। जब एक पेंटिंग देख रहे, ऐसा एहसास होता है। और मुझे याद है जब तुम कॉस्ट्यूम के भी ट्रायल्स ले रहे थे, तब भी काफ़ी उसमें तवज्जो उस पर थी तुम्हारी, कि वो हर एक रंग तुम चुन चुन के ले रहे थे। तो उसका इंतखाब कि इस तरह का रंग क्यों लिया जाए, इस तरह की शेड क्यों ली जाए, क्योंकि एक ऐसा क्या कहते हैं उसको, कलर कम होता है। और क्या तुमने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था उसके लिए, जिसमें कलर की इंटेंसिटी कम होती है, इस तरह का पैटर्न, सैचुरेशन कम, सैचुरेशन वाला, ये क्यों इस्तेमाल किया है पूरी फिल्म में? फिल्म एक ऐसे आर्ट है जिसमें बहुत सारी कलाएं मर्ज होती है। जैसे पेंटिंग हो, स्केचिंग हो, म्यूज़िक हो, ड्रामा है, बहुत सारी कलाएं इसमें ये है। तो मैं हमेशा जब कलर्स की बात सोचता हूँ, मुझे हमेशा लगता है कि आपकी जो सोच है, आपकी साइकोलॉजी है, उसके ऊपर रंग का बहुत प्रभाव है। और वाइस वर्सा हम लोग ये कर सकते हैं कि अगर आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही है, आपके दिमाग में बहुत कॉम्प्लेक्सिटी भरी हुई है, तो आप शायद पर्पल कलर की तरफ जाते हो। अच्छा, मुझे पर्पल बहुत पसंद है। तो ये यार गड़बड़ है मतलब। अच्छा, कि वो पूरी सारी हर एक कलर का एक डेफिनेशन है। जैसे हमने येलो बहुत यूज़ किया है फिल्म में, येलो या ऑरेंज, थोड़ा तरफ झुकने वाला जो कलर है, वो एक बदलाव का डेफिनेशन दिखाता है कि ये बदलाव का कलर है। हर एक अलग अलग कलर का अपना एक सिग्निफिकेंस है। रेड का सिग्निफिकेंस कुछ अलग है, सफ़ेद का अलग है। हमने उस कलर स्कीम को हर एक कैरेक्टर की साइकोलॉजी समझ के, कि ये किस साइकोलॉजी का होगा आदमी, क्या उसके दिमाग में चल रहा होगा, किस दौर से वो गुजरा होगा, उसकी मेंटल कंडीशन क्या होगी, ये सारी चीज़ें हमें समझ के उसको एक कलर स्कीम दी है। तो शायद इसी वजह से वो एक पेंटिंग जैसे हर एक फ्रेम वो दिखाई देती है। ये फिल्म सिर्फ
ऑडियो से बात नहीं करती। ऑडियो विजुअल, इसमें विजुअल बड़ा मंजर जो नज़र आता है बड़ा खूबसूरत है, और वो बात करेगी। अगर आप उसकी ज़बान ना भी समझे तो भी आपसे फ़िल्म वो बात करेगी और आप पूरी तरह से समझ जाएंगे फ़िल्म, और सबटाइटल्स भी सारे स्क्रीन्स पर होंगे। लेथ जोशी यानी लेथ मशीन की यहाँ पे बात हो रही है। तो उस वक्त मंगेश ने हमारा वर्कशॉप लिया था, और आपको तो काफ़ी परेशान किया है मंगेश ने, आपने काफ़ी वक्त साथ में गुजारा है, लेथ मशीन के साथ भी आपने बहुत वक्त गुजारा है। तो तन्हाई में, तख्लिया में जब आप लेथ मशीन के साथ होते थे तो वो लेथ मशीन क्या बात करती थी, और उसके अंदर से क्या आवाज़ आती थी, आप उससे क्या कहते थे? नहीं, वो कहती थी कभी हारो मत। अच्छा। और वो उन सब लोगों को कहती थी जो अपने पैशन को लेके आगे बढ़ना चाहते हैं। तो एक एक्टर के तौर पे इतना आपको अपने आप को समर्पित करना पड़ता है, तभी आप सुन पाते हैं, और आप जब सुनते हैं तभी जवाब भी दे पाते हैं। जब सुनेंगे नहीं तो जवाब क्या देंगे? तो कई बार सुनने की खामोशी को लोग कई तरह से इंटरप्रिटेशन देते हैं अपना अपना, लेकिन सुनना जो है वो अंदर से जिंदा रहना है। ठीक है, तो वही वो चरित्र मुझे ये सब उस मशीन और मेरे एक रिश्ते से बना हुआ है, जो पर्सनल लाइफ में भी आया है करने के बाद। तो ये गुफ्तगू होती थी उससे, और ये सीखा गया है उससे। क्या बात। एक नज़म मैं नचिकेत से कहा है कि वो सुनाएगा। नज़म बहुत आसान थी पहले, नज़म बहुत आसान थी पहले, घर के आगे पीपल की शाखों से उछल के, आते जाते बच्चों के बस्तों से निकल के, रंग बिरंगी चिड़ियों की चहकार में ढल के, नज़म मेरे घर जब आती थी, मेरे कलम से जल्दी जल्दी खुद को पूरा लिख जाती थी। अब सब मंजर बदल चुके हैं, छोटे छोटे चौराहों से चौड़े रास्ते निकल चुके हैं, नए नए बाजार, पुराने गली मोहल्ले निगल चुके हैं। नज़म से मुझ तक अब कोसों लंबी दूरी है, इस कोसों लंबी दूरी में कहीं अचानक बम फटते हैं, कोख में माओं के सोते बच्चे कटते हैं, मजहब और सियासत दोनों नए नए नारे रटते हैं। बहुत से शहरों, बहुत से मुल्कों से अब चलकर नज़म मेरे घर जब आती है, इतनी ज़्यादा थक जाती है, मेरे लिखने के टेबल पर खाली कागज़ को खाली ही छोड़ के रुखसत हो जाती हैं, और किसी फुटपाथ पे जाकर शहर के सबसे बूढ़े शहरी की पलकों पर आंसू बनकर सो जाती है। वाह वाह वाह, क्या बात है, वाह क्या बात, बहुत अच्छी। ये एक बारी बता देते ऑडियंस को कि 13 जुलाई 2018 को फिल्म, यानी कि इस जुमा शुक्रवार को रिलीज़ होने जा रही है फिल्म। आप ज़रूर देखिएगा। एक मशीन और इंसान की कहानी। आखिरी कुछ शेर पेश करता हूँ और फिर जयदीप की तरफ जाएंगे, बेचारा बैठा हुआ। इरशाद इरशाद। खातिर से या लिहाज से मैं मान तो गया, वाह। खातिर से या लिहाज से, लिहाज करने के वास्ते, तुम्हारी बात रखने के वास्ते मैंने यकीन कर लिया। खातिर से या लिहाज से मैं मान तो गया, झूठी कसम से आपका ईमान तो गया। क्या बात। खातिर से या लिहाज से मैं मान तो गया, झूठी कसम से आपका ईमान तो गया। दिल लेके मुफ्त कहते हैं कुछ काम का नहीं, दिल लेके मुफ्त कहते हैं कुछ काम का नहीं, दिल लेके मुफ्त कहते हैं कुछ काम का नहीं। उल्टी शिकायतें हुई एहसान तो गया, उल्टी शिकायतें हुई एहसान तो गया। और ये दो शेर ख़ास तौर से उस विजुअल के लिए जो क्रेन जब उठाती है कि खातिर से या लिहाज से मैं मान तो गया, झूठी कसम से आपका ईमान तो गया। डरता हूँ देख कर दिल बेआरज़ू को मैं, वाह वाह वाह। डरता हूँ देख कर दिल बेआरज़ू को मैं।
सुनसान घर ये क्यों न हो, मेहमान तो गया। वाह वाह क्या बात, सुनसान घर ये क्यों न हो, बहुत हो, वाह। मेहमान तो गया। और होशो हवास व ताब व तवां दाग जा चुके। होशो हवास व ताब व तवां दाग जा चुके। अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया। अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया। खातिर से या लिहाज से, खातिर से या लिहाज से मैं मान तो गया। झूठी कसम से आपका ईमान तो गया। झूठी कसम से आपका ईमान तो गया। दिल लेके मुफ्त कहते हैं, कुछ काम का नहीं। दिल लेके मुफ्त कहते हैं, कुछ काम का नहीं। उल्टी शिकायतें हुई, उल्टी शिकायतें हुई, एहसान तो गया। उल्टी शिकायतें हुई, एहसान तो गया। डरता हूँ देख कर दिले बेआरज़ू को मैं। डरता हूँ देख कर दिले बेआरज़ू को मैं। सुनसान घर ये क्यों न हो, मेहमान तो गया। सुनसान घर ये क्यों न हो, मेहमान तो गया। होशो हवासो ताबो तवां दाग जा चुके। होशो हवासो ताबो तवां दाग जा चुके। अब हम भी जाने वाले हैं, अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया। अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया। खातिर से या लिहाज से मैं मान तो गया।